सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ नो बैकग्राउंड इमोजी एंड पॉपअप साउंड इफेक्ट को आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो विदाउट कॉपीराइट होने वाला है। ये आप इसको अपनी यूट्यूब वीडियोस में चाहे जितना मर्जी यूज़ कीजिए, बिल्कुल भी कॉपीराइट नहीं आएगा, कॉपीराइट फ्री है। तो पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि आप इसको कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो विदाउट कॉपीराइट में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दो, और चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में दिखाई दे रहे बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पे सेट कर लीजिए। तो चलिए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन की ओर। दोस्तों अभी हम बात करेंगे पहले पॉपअप साउंड इफेक्ट के बारे में। तो ये आपको कहाँ मिलेगा और कहाँ से डाउनलोड करना है विदाउट कॉपीराइट। अगर दोस्तों चाहते हो कि जो मैं यूज़ करता हूँ वही आप यूज़ करना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, वहाँ से जाके उसको डाउनलोड कर लेना। या फिर आप चाहते हो कि और भी तरह के होते हैं, मतलब पॉपअप साउंड काफ़ी तरह के हैं, अगर आप उनमें से किसी और को ट्राई करना चाहते हो तो उसके लिए आपको यूट्यूब पे आ जाना है। यूट्यूब पे आने के बाद आपको यहाँ पे सर्च बार दिखाई दे रहा होगा, एक सेकेंड, ये वाला। तो इसमें आपको सर्च करना है पॉपअप साउंड इफ़ेक्ट्स। तो ये सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको ढेर सारे पॉपअप साउंड इफ़ेक्ट मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप जो चाहे वो यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो ये सारे विदाउट कॉपीराइट है, तो इसमें कॉपीराइट का कोई ख़तरा नहीं होने वाला है, आप जितना चाहे उतना साउंड यूज़ कर सकते हैं। तो अभी बात कर लेते हैं हमारे सेकंड नो बैकग्राउंड इमोजी की। तो उसके लिए आपको अपने मोबाइल के गूगल पे आ जाना है। गूगल में आने के बाद यहाँ पे सर्च बार में आपको सर्च करना है डाउनलोड इमोजी, ठीक है। तो डाउनलोड इमोजी यहाँ पे सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद यहाँ पे फर्स्ट में जो वेबसाइट आ रही है ये वाली, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे साइट लोडिंग ले रहा है। तो अभी यहाँ पे आने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है, ठीक है। तो यहाँ पे नीचे आ जाना है और यहाँ पे थोड़ा वेट कर लेना है। ये जो है नेटवर्क की वजह से इशू दिखा रहा है। ये हमारी सभी इमोजीज़ हैं, यहाँ पे देख सकते हैं इमोजी के बारे में लिखा हुआ भी है। तो चलिए मैं इनमें से किसी एक को डाउनलोड करके भी दिखा देता हूँ। तो इस पर जो भी इमोजी आपको चाहिए उस पर आपको क्लिक करना है। ये ऐड आ गई, इसको कट कर देंगे यहाँ से। तो क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार के 4 ऑप्शंस खुल के आ जाएंगे। तो अभी आपको क्या करना है, जो यहाँ पे फर्स्ट वाला ऑप्शन है, ये एरो बनाई थी मैंने अभी, एक सेकंड, ये वाला फ्री डाउनलोड पीएनजी, इस पर आपको क्लिक करना है। और जैसे आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस शो होगा। तो अभी आपको यहाँ पे डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना। यहाँ पे देखो जो ये मेरा एसडी कार्ड शो हो रहा है, तो यहाँ पे हो सकता है आपका इंटरनल स्टोरेज शो होगा, क्योंकि मैंने इसको एसडी में लगा रखा कि इसमें जो भी मैं गूगल या क्रोम से डाउनलोड करूँगा सीधा मेरा एसडी कार्ड में जाएगा। तो अभी आपको यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। तो अभी यहाँ पे देख सकते हो ये हमारी डाउनलोड होके आ चुकी है, ये वाली, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद आपको पसंद आए हो तो लाइक कर देना, और चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आप मेरा ब्लॉग देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में चैनल लिंक है, तो वहाँ पे जाके आप मेरे ब्लॉग्स देख सकते हो। और मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर देना, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।